आप भी दिल्ली मुंबई जैसे बड़े बड़े शहर से बिलोंग करते हो तो ये प्रॉब्लम आपने ज़रूर फेस की होगी। होता क्या है कि दिल्ली मुंबई जैसे बड़े बड़े शहरों में जब ट्रैफिक लाइट रेड होती है और टाइमर भी चल रहा होता है फिर भी लोग फालतू का हॉर्न बजाते रहते हैं। इससे होता क्या है कि नॉइस पोल्यूशन इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि वहाँ की ट्रैफिक पुलिस को बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लग जाती है। और इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने के लिए ये अपना दिमाग चलाते हैं और हर एक ट्रैफिक लाइट के ऊपर एक डेसिमल मीटर लगा देते हैं, जिससे होता क्या है कि जितनी ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ेगी इस मीटर की रेटिंग उतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी। और अगर ये रेटिंग 85 से ऊपर जाती है तो टाइमर दोबारा से रीसेट हो जाता है। और इसी के डर की वजह से कि लोगों को 90 सेकंड दोबारा वेट ना करना पड़े, इसलिए लोग फालतू का हॉर्न बजाने में छोड़ देते हैं।